दोस्तों जहाँ ऑफ रोडिंग में तहलका मचाने की बात आए और वहाँ पर महिंद्रा थार और सुजुकी जिम्नी का नाम ना आए, ऐसा तो कभी हो ही नहीं सकता। क्योंकि जिस ऑफ रोडिंग में ये दोनों गाड़ियाँ चली जाए वहाँ पर किसी और गाड़ी को तो आगे आने ही नहीं देती है और वहाँ पर अपना सिस्टम ही बैठा कर आती है। लेकिन क्या होगा जब हम लोग इन्हीं दोनों गाड़ियों में टोचन मुकाबला करा दे तो? क्योंकि एक भाई ने जस्ट 2 घंटे पहले ही इन्हीं दोनों गाड़ियों को लेकर ही कमेंट किया था कि भाई ऑफ रोडिंग किंग 2 गाड़ियाँ महिंद्रा थार और सुजुकी जिम्नी में टोचन मुकाबला करा दो। तो चलो जल्दी से इन दोनों में टोचन मुकाबला शुरू करते हैं। लेकिन उसे देखने से पहले आज सभी सुजुकी जिम्नी और ऑफ रोडिंग किंग महिंद्रा थार लवर वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। दोस्तों इस टोचन मुकाबले को ईमानदारी से बताना और कोई भी बंदा अपने फेवरेट गाड़ी का पक्ष नहीं लेगा। तो चलो बताओ कि आखिर इन दोनों में से कौन जीता।